हमारा गांव है, हम अपने घर आए हुए हैं ससुराल में। ये हमारी छोटी देवरानी है। देखिए कितना प्यारा घर लग रहा है हम लोग का। किचन में हम लोग दोनों मिलके काम कर रहे हैं। आज मेरी बेटी का बर्थडे है तो बहुत सारा हम लोग खाना भी बनाए हुए हैं। इतने बड़े बड़े देखिए सब है बर्तन।